ହ୍ୟାଲୋ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ପୁଣି ଥରେ ଉପସ୍ଥିତ ହୋଇଛି ତୁମମାନଙ୍କ ଆଗରେ ଉତ୍ପାଦକୀକରଣର ପୁଣି ଗୋଟେ ନୂଆ ଭିଡ଼ିଓ ନେଇ। ଆମେ ଆଜି ଉତ୍ପାଦକୀକରଣ ସମ୍ପର୍କରେ ଆଲୋଚନା କରୁଥିଲେ, ବିଗତ ଦୁଇଟି ଭିଡ଼ିଓରେ କରିଛନ୍ତି। ଉତ୍ପାଦକୀକରଣରେ ଦେଖ ପିଲେ, ଉତ୍ପାଦକୀକରଣ ସମ୍ପର୍କୀୟ ଆମର ଯେଉଁ ଆଲୋଚନା ହେଉଥିଲା, ଏଥିରେ ଆମେମାନେ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା, ପଦମାନଙ୍କରୁ କେମିତି କମନ୍ ନିଆଯାଏ, କେମିତି ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଇଣ୍ଟୁ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ଆକାରରେ ପ୍ରକାଶ କରାଯାଏ, ସେ ପ୍ରକାର ଅଙ୍କ ଗୁଡ଼ିକ କରିଥିଲେ। ଆଜି ଆମେ ଭାଙ୍ଗିବା, ତିନୋଟି ପଦ ଦେଇଥିବ ତାକୁ ଚାରି ପଦ ଆକାରରେ ଭାଙ୍ଗିବା। ତିନି ପଦକୁ ଚାରି ପଦ ଆକାରରେ ଭାଙ୍ଗିବାଟା ହେଉଛି ଉତ୍ପାଦକୀକରଣର ଗୋଟେ ମୁଖ୍ୟ ପ୍ରକ୍ରିୟା। ତାକୁ କହନ୍ତି, ଇଂରାଜୀରେ କହନ୍ତି ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟରାଇଜେସନ୍। ଏ ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟରାଇଜେସନ୍ଟାକୁ ତୁମେମାନେ ଭଲ କରି ବୁଝିବା ଦରକାର। ଏଇଟା ପ୍ରାୟତଃ ତୁମର ଆଗକୁ ଯେତେ ପଢ଼ିବ ଗଣିତ, ଅଧିକାଂଶ ସମୟରେ ଏଇ ଫ୍ୟାକ୍ଟରାଇଜେସନ୍ଟା ତୁମର ଦରକାର ହେବ। ସାଧାରଣତଃ ଦ୍ୱିଘାତୀ ସମୀକରଣ ବା ଦ୍ୱିଘାତୀ ପଲିନୋମିଆଲ୍ର ଉତ୍ପାଦକୀକରଣ ପାଇଁ ଏଇଟା ଦରକାର। ଯେଉଁ ପଲିନୋମିଆଲ୍ର ପ୍ରଥମ ପଦଟା ଗୋଟେ ବର୍ଗ ରାଶି ହୋଇଥିବ, ଏ ସ୍କୋୟାର୍ କି ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍ କି ଟୁ ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର୍, ଗୋଟେ ଦ୍ୱିଘାତୀ ପଦ ହୋଇଥିବ। ମଝି ପଦଟା ଗୋଟିଏ ଏକଘାତୀ ପଦ ହୋଇଥିବ ଓ ଶେଷ ପଦଟା ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥିବ। ପ୍ରଥମଟା ଦ୍ୱିଘାତୀ ପଦ, ମଝି ପଦଟା ଏକଘାତୀ ପଦ, ଗୋଟେ ଘାତ, ଆର ଘାତ ଦୁଇ, ଆର ଘାତ ଏକ, ଆର ଘାତ ସଂଖ୍ୟା, କିଛି ଘାତ ନାହିଁ, ଶୂନ୍ୟ ଘାତି। ଏଇଭଳି ତିନୋଟି ପଦ ଥିବ ସେତେବେଳେ ଆମେ ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ହୋଇପାରେ ବୋଲି ମୁଣ୍ଡରେ ପୁରେଇବା। ସେତେବେଳେ ଚିନ୍ତା କରିବା ଯେ ଏଇଟା ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟର ହେବ। ଏ ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟର କ'ଣ? ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟର କରିବାକୁ ହେଲେ ତୁମେ ପ୍ରଥମ ଓ ଶେଷ ପଦର ଗୁଣଫଳ ପ୍ରଥମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବ। ଦେଖ, ଯଦି ପ୍ରଥମ ପଦରେ ସହଗ ଏକ ଅଛି, ପ୍ରଥମ ପଦରେ କିଛି ସହଗ ନାହିଁ, ତାହେଲେ କେବଳ ଶେଷ ସଂଖ୍ୟାଟାକୁ ଭାଙ୍ଗିବ। ଯଦି ପ୍ରଥମ ପଦରେ ଦୁଇ ତିନି ଚାରି ସଂଖ୍ୟା ଥାଆନ୍ତା, ତାହେଲେ ପ୍ରଥମ ଶେଷ ପଦର ଗୁଣଫଳ ନେଇଥାନ୍ତେ। କିନ୍ତୁ ପ୍ରଥମ ପଦ ଯଦି କିଛି ସହଗ ନାହିଁ, ଏକ ଅଛି, ତାହେଲେ ଆମେ କେବଳ ଶେଷ ପଦଟିକୁ ଭାଙ୍ଗିବା, କେବଳ ଶେଷ ସଂଖ୍ୟାଟିକୁ ଭାଙ୍ଗିବା। ଏଇଭଳି ଗୋଟେ ଅଙ୍କ ଦେଲା। ମିଡ଼ିଲ୍ ଟର୍ମ ଫ୍ୟାକ୍ଟର କରିବାକୁ ହେଲେ ତୁମେ ରଫ୍ରେ କ'ଣ କରିବ ନା, ପନ୍ଦରକୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାରେ ଭାଙ୍ଗିବ। କ'ଣ କ'ଣ ଗୁଣିଲେ ପନ୍ଦର ପିଲେ କହିଲ? ଏକରେ ପନ୍ଦର ଗୁଣିଲେ ପନ୍ଦର, ତିନିରେ ପାଞ୍ଚ ଗୁଣିଲେ ପନ୍ଦର, ଆଉ କ'ଣ ଗୁଣିଲେ ପନ୍ଦର କହିଲ? ପାଞ୍ଚରେ ତିନି ଗୁଣିଲେ ପାଞ୍ଚ, ତିନି ଗୁଣିବା ଯାଏ ସେଇ ଏକା କଥା। ଆଉ ଏମିତି କିଛି ମୁଁ ଉତ୍ପାଦକ ପାଉନି ପନ୍ଦରର, ପନ୍ଦରର ମାତ୍ର ଏଇ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଉତ୍ପାଦକ ପାଉଛି ହେଲା। ଯେଉଁ ବେଳେବେଳେ ଅନ୍ୟ ସଂଖ୍ୟାମାନଙ୍କର ଏ ଅଧିକା ଉତ୍ପାଦକ ମଧ୍ୟ ମିଳେ, ପନ୍ଦର ଏଇ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ଉତ୍ପାଦକ ମିଳିଲା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଯେଉଁ ଗୁଣନୀୟକ ଗୁଡ଼ିକ ମିଳିଲା, ସେ ଗୁଣନୀୟକ ଦୁଇଟିର ମିଶାଣ କିମ୍ବା ଫେଡ଼ାଣ ଫଳ ଏ ମଝି ପଦ ହେଉଛି କି ନାହିଁ ଦେଖିବ। ପନ୍ଦରରେ ଏକ ମିଶିଲେ ଷୋହଳ, ପନ୍ଦରରୁ ଏକ ଗଲେ ଚଉଦ, ମିଶାଣ କିମ୍ବା ଫେଡ଼ାଣ ଫଳ ଆଠ ହେଉ ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ଏଠି ଦେଖ, ପାଞ୍ଚ ଆଉ ତିନି, ଏ ଦୁଇଟା ଯଦି ନେବା, ପାଞ୍ଚ ଓ ତିନି ଫେଡ଼ିଲେ ଦୁଇ, କିନ୍ତୁ ପାଞ୍ଚ ତିନି ମିଶିଲେ ଆଠ, ଏଇ ଦୁଇଟା ପଦର ଯୋଗଫଳ ଆଠ ହେଉଛି। ତେଣୁ ଆମେ ମଝି ପଦଟାକୁ ସେଇ ଦୁଇଟି ପଦ ଆକାରରେ ଲେଖିବା। ତାହେଲେ କେମିତି ଲେଖିବା? ଏଇଟାକୁ ଲେଖିବା ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିବା? ଏ ସ୍କୋୟାର ଆଠ ବଦଳରେ ଏଇ ଯେଉଁ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ଲେଖିବା, ତିନି ଆଉ ପାଞ୍ଚ ଇଣ୍ଟୁ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଶେଷଟାକୁ ତିନି ପଞ୍ଚା ପନ୍ଦର ରଖିବା। ବୁଝିଲ? ମଝି ପଦଟାକୁ ଏମିତି ଦୁଇଟି ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ରୂପେ ଲେଖିଲି ଯେ ସେ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗଫଳ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ସଂଖ୍ୟା ସହିତ ସମାନ ହେଉଥିବ ଏବଂ ସେ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାର ଗୁଣନ ଫଳ ପନ୍ଦର ହେଉଥିବ ହେଲା। ଏଇଭଳି ଭାବରେ ଆମେ ଲେଖିଦେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ କ'ଣ କରିବା ନା, ଲେଖିସାରିଲା ପରେ ଏ ସ୍କୋୟାର ରହିଲା, ଏକୁ ଏଥିରେ ଗୁଣିଦେଲେ, ତିନିକୁ ଏରେ ଗୁଣିଦେଲେ ତିନି ଏ, ପାଞ୍ଚକୁ ଏରେ ଗୁଣିଦେଲେ ପାଞ୍ଚ ଏ ଯୁକ୍ତ ପନ୍ଦର। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏ କମନ୍ ଗଲେ ଇଏ ହେଲା ଏ ପ୍ଲସ୍ ତିନି, ସେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାରୁ ପାଞ୍ଚ କମନ୍ ଗଲେ ଏ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ହେଲା। ଏଇଭଳି ଏ କମନ୍ ଗଲେ ଏ ପ୍ଲସ୍ ତିନି, ପାଞ୍ଚ କମନ୍ ଗଲେ ଏ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ହୋଇଗଲା। ମୁଁ କହିଛି ଦେଖିବ, ଏଇ ବନ୍ଧନୀ ଭିତର ଦୁଇଟା ଯଦି ତୁମର ସମାନ ଆସିଲା, ପୁରା ସମାନ, ଏଠି ଯାହା ଆସିଲା ଏ ପ୍ଲସ୍ ତିନି, ସେଠି ଯଦି ସେଇଆ ଆସିଲା, ତାହେଲେ ଜାଣିବ ଯେ ତୁମେ ଯାହା ଭାଙ୍ଗୁଛ, ଯାହା ଫ୍ୟାକ୍ଟରାଇଜ୍ କରୁଛ ତାହା ଠିକ୍ ଅଛି। ଯଦି ଏ ବନ୍ଧନୀ ଭିତର ଦୁଇଟା ଭିନ୍ନ ଭିନ୍ନ ଆସିଲା, ତୁମେ ଜାଣିବ ଯାହା କରୁଛ ଭୁଲ, ଏ ପ୍ରକାର ଭାଙ୍ଗିବା ଭୁଲ, ପୁଣି ଥରେ ଟ୍ରାଏ କରିବ, ପୁଣି ଥରେ ଚେଷ୍ଟା କରିବ। ଦେଖ, ମୁଁ ପାଞ୍ଚ ତିନି ଭାଙ୍ଗିଦେଲି, ଏଟାକୁ ତିନି ଲଗେଇଦେଲି, ଏଟାକୁ ପାଞ୍ଚରେ ଲଗେଇଦେଲି, ତିନି ଏ ପାଞ୍ଚ ଏ ହୋଇଗଲା। ଏବେ ଚାରୋଟି ପଦ ହୋଇଗଲା, ତିନୋଟି ପଦ ଜାଗାରେ ଚାରୋଟି ପଦ ହୋଇଗଲା। ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟି ପଦ ଇଏ ଇଏ, ସେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟି ପଦ ଏଇଟା। ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟି ପଦରେ ଇଏ ସାଧାରଣ ପଦ ଅଛି, ଏ କମନ୍ ଗଲା, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟି ପଦ ପାଞ୍ଚ ଦ୍ୱାରା ବିଭାଜ୍ୟ, ତେଣୁ ପାଞ୍ଚ କମନ୍ ଗଲା।
कमन गला परे बंधनी भितर रो मूल्य दुटा संपूर्ण रूपे समान हो गला ताले मोर फैक्टराइजेशन ठीक अछि ताले जहा मोर बंधनी भितर अछि ताको मु कमन नेला परे अवशिष्ट रहिला कोन ए प्लस 5 रहिला बुझी गला बिले वर्तमान एटा थिला मोर फर्स्ट नंबर रो फैक्टराइजेशन नंबर 1 रो सेकंड होची ए स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 सेकंड बिट होची मोर गण दुई नंबर ना एक नंबर रो सेकंड बिट ए स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 ना एक्स स्क्वायर प्लस 5x प्लस 6 देख बिले 6 को भांग विभिन्न प्रकार 6 को भांगिल 6 को कोन कोन रूप तुम्हें भांगी पारिबो 6 को 1 सु 6 2 3 6 ए दि प्रकार भांगिबो तेनु एक्स स्क्वायर प्लस 6 को जो दुई प्रकार भांगिल ता भितरु को दुई जण कर योगफल ए मधि संख्या सहित समान ना ए 3 2 रो योगफल तेनु 2 प्लस 3 इनटू एक्स प्लस 6 वर्तमान एटा एक्स स्क्वायर रहिला एक्स को समस्त ठारे गुणी दियो 2x थरे 3x थरे 6 तीन पद जगह चारिपद हो गला चारिपद हो गले प्रथम दुटारू जहाँ सर्वाधिक कमन जीव नवा परवर्ती दुटारू जहाँ सर्वाधिक कमन जीव नवा प्रथम दुटारू एक्स कमन नहीं गले रहिला एक्स प्लस 2 परवर्ती दुटा संख्यारू सर्वाधिक 3 कमन जीव 3 कमन नहीं गले रहिला एक्स प्लस 2 ओके वर्तमान एक्स प्लस 2 ये रहिला एक्स प्लस 3 आउ एक्स प्लस 2 एतिक हला हमर उत्पादक ओके ये हला हमर परवर्ती प्रश्न थर्ड बिट को आसीबा थर्ड बिट रे कोन दैछि पिले एक्स स्क्वायर प्लस 7x प्लस 6 देखो एक्स स्क्वायर प्लस 7x प्लस 6 देखो 6 को 2 3 भांगी थिले एठी जदी आमे 6 को 2 3 भांगीबा होबो नाही काई के होबो नि कहिलो 2 3 रो योगफल 7 नुहे तबे एमिति दुईटी संख्या आकार रे भांगीबा जेमिति की गुणीले होतब सही 6 गुणीले होतब 6 किंतु मिसिले होतब 7 ताले 6 आ 1 6 को 1 रे गुणीले सही 6 किंतु मिसि गले 7 वर्तमान कोन करिवा प्रथम दीटा पदरु हमे ताको एमति कॉमन नेले प्रथम दीटा पदरु x कॉमन गले x प्लस 6 परवर्ती दीटा पदरु 1 कॉमन गले x प्लस 6 x प्लस 6 और इनटू x प्लस 1 ये हला हमरा फैक्टराइजेशन थर्ड बिट देखा जाउ छी पिले बस एबे मु प्रथम तीनटा बिट रो करली फैक्टराइजेशन ता परवर्ती बिट कोन कहि छी हमको x स्क्वायर प्लस 8x प्लस 12 अच्छा कोन दला चतुर्थ बिट ये तीनटा हे गला चतुर्थ बिट रे कहू छी x स्क्वायर प्लस 8x प्लस 12 एटा हला पद मु प्रथमे 12 रो गुणनियक कोन 1 12 12 2 रे गुणिले 2 सो 12 3 रे गुणिले 3 चौ 12 आउ कोन अधिक आसी तापर 4 रे गुणिले 4 3 माने एई पदटा रिपीट हबो 5 करे तो 12 नाही 6 करे पुनी एटा रिपीट हबो 7 करे नाही 8 करे नाही 9 करे नाही ए संख्या रे अधा हे गला पर ता नीचे सहित देखिबो मात्र ए तीन प्रकार 12 को भंगा जाई पारे तेबे ए मानक भीतर को दुई जण मिसि गले 8 होचंती 12 रे 1 मिसले 13 होउनी 6 2 मिसले 8 होची एटा होची 4 रे 3 मिसले 7 होची एटा होनी एई 6 2 मिसले 8 होची त प्रथमे तुमे गुणफल को कोन बुझिलो प्रथमे गुणफल को विभिन्न प्रकार प्रकाश करिवो से मानक भीतर जेउ जोडा कर योगफल मझि पद सहित समान होबो सेटा तुमरो एप्लीकेबल सेई जोडा को तुमे व्यवहार करिवो एठी देखिलो x स्क्वायर हे गला 2 आउ 6 एट लगे दलो 2 आउ 6 टाइम्स x प्लस 12 x स्क्वायर प्लस 2x प्लस 6x प्लस 12 वर्तमान देखो प्रथम दुटा पदरु x कॉमन गले x प्लस 2 प्लस 6 कॉमन गले x प्लस 2 एठी हे गला केते x प्लस 2 बोले इनटू x प्लस 6 ये हला तुम्हारा फैक्टराइजेशन चतुर्थ बिट रे चतुर्थ बिट बुझी गलो पंचम बिट रे तुम्हारा अछि x स्क्वायर प्लस 11 x प्लस 24 अच्छा पंचम बिट रे अछि x स्क्वायर प्लस 11 x प्लस
24 तुम जमी फैक्टराइजेशन कर 24 कौन कौन हम बिले कह 24 बहु प्रकार भांगी हम 1 × 12 1 × 24 आगे 24 1 × 24 24 2 × 12 24 3 × 8 24 4 × 6 24 5 × 9 तापर पुणी 6 × 9 एगुडा पुणी आउ रिपीट हबो ताले ए चारि प्रकार भांगिले 24 हबो ताले ए चारि 24 को विभिन्न प्रकार भांगि देलो ता भितर को दुई जण मिसिले 11 होची 6 × 4 = 10 8 × 3 = 11 8 × 3 = 11 ए दुईटा होची प्रथमे गुणफल को विभिन्न प्रकार भांगि दबो रफरे ता भितर जो दुई जण मिसिले मझी पद होची सेई दुईटा संख्या को तुम्हें चूज करिवो सेई दुईटा संख्या को तुम्हें नबो हला वर्तमान देखो ये हला एक्स स्क्वायर प्लस 11 जगह रे 3 आउ 8 नबो 3 + 8 टाइम्स एक्स प्लस 24 वर्तमान इट इज एक्स स्क्वायर प्लस 3x प्लस 8x प्लस 24 वर्तमान कौन हो एक्स कमन गला प्रथम दुईट पदर एक्स प्लस तीन परवर्त दुईट पदर 8 कमन गले एक्स प्लस तीन है 8 कमन जाने प्रति पदर 8 हरुच हो गला एक्स प्लस तीन देख उभय जगार तुम एक्स प्लस तीन अच्छी बलका रहा एक्स से एक्स प्लस तीन उभय अच्छी से कमन नहीं गल ये कौन बलका रहा एक्स से कौन बलका रहा प्लस 8 ये तुम फैक्टराइजेसन अफ फिफ्थ बिट फिफ्थ बिट बुझीगल फिफ्थ बिट पर अच्छा तापर सिक्स बिट रे कौन अच्छी तुम प्रश्न अच्छी एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1 देख एक्स स्क्वायर प्लस 2x प्लस 1 एटा फैक्टराइजेशन करले हम ना गोटे परफेक्ट स्क्वायर ए स्क्वायर 2ab² गोटे परफेक्ट स्क्वायर आकार अच्छी जब तुम्हें परफेक्ट स्क्वायर आकार कर दे होल स्क्वायर करदेव भल कथा जदि होल स्क्वायर न करिव एटा को एक्स स्क्वायर प्लस 1 × 1 कारण गुणिले 1 माने 1 छोड़ा 1 रो किसी गुणनियक ना प्लस 1 एक्स स्क्वायर प्लस 1 × 1 गुणिले 1 प्लस 1 तापर 2 × 2 कमन ने एक्स प्लस 1 पुणी 2 × 2 कमन ने ये दुजन को 1 कमन गला दुटा एक्स कमन गला ताले उत्तर है एक्स प्लस 1 होल इंटु एक्स प्लस 1 तुम्हें एक्स प्लस 1 होल स्क्वायर भी लिखिपार उत्पादक मैंने होल इंटु लिखा भल होल स्क्वायर न लेख किसी आवश्यक ना ओके ये थिला तुम नंबर 1 रो किसी उत्पादकीकरण स्थान अभाव मूल्य होपर नंबर 2 करवा देख पे 2 नंबर कौन दे प्रथम प्रश्न दे एक्स स्क्वायर माइनस 10x प्लस 24 एक्स स्क्वायर माइनस 10x प्लस 24 तुम्हें 24 को विभिन्न प्रकार भांगी से कौन कौन भांगी पे मन पक 1 × 24 2 × 12 3 × 8 4 × 6 एमती बहु प्रकार भांगी तेब भांगीदे देख ये गोटे कथा देख तुम मिशाण फल ऋणात्मक किंतु गुणन फल धनात्मक जी भलक मुंडे पुरेदब जे जदि मिशाण फल ऋणात्मक से तुम गोटे एकाधिक संख्या ऋणात्मक निश्चित आसव माइनस आसपर एमती दुटा माइनस संख्या आसवे जोग फल थी पॉजिटिव जोग फल पॉजिटिव मिसिले नेगेटिव ए केस देख लाने बोध दि नंबर सार नेगेटिव दुटा जाक संख्या नेगेटिव संख्या होती है कारण नेगेटिव रे नेगेटिव गुणवर पॉजिटिव होती तेणु मिशाण क्षेत्र में जहाँ करीटा जाक संख्या माइनस हम तेणु तुम ये 10 अच्छी 6 × 4 = 10 हम उभय को नेगेटिव लिखा कहीं माइनस 6 − 4 मिसले −10 कि −6 − 4 गुणीदे 24 हो तेणु ताको सेमती लिखा केमती लिखा ये लिखा पी स्क्वायर माइनस प्लस अच्छी −6 − 4 टाइम्स पी प्लस 24 बर्तमान पी सब थे गुणी दि पी स्क्वायर −6p −4p प्लस 24 प्रथम दुईट संख्यार जोबले आम पी कमन नवा प्रथम दुईटा संख्यार पी कमन ने पी −6 परवर्ती दुटा संख्यार कमन ने पी −6 ताले आंसर है के पी −6 होल इंटु पी −4 यहाँ नंबर 1 फैक्टराइजेशन सेकेंड बिट्रे कौन दे पे देख
गुणिले बार हो तो एक इंटु बार बार दुई इंटु छ बार तीन इंटु चार बार बार हबार चान्स होची तीन प्रकार हला तीन प्रकार बार हो पार एम भितर कौ दुई जन मिसले आठ ये चार तीन सात छः दुई आठ ये दुई जन मिसले आठ जेहेतु मझीटा नेगेटिव उभय संख्या को नेगेटिव नवा ताले कौन लिखा एक्स स्क्वायर माइनस अच्छी मुझे प्लस लिखिदे भितर जहाँ माइनस लिखी इंटु एक्स प्लस बार इक्वल टू एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स माइनस छ एक्स प्लस बार उभय नेगेटिव हेले गुणफल पॉजिटिव दैट इज इक्वल टू एक्स कमन नेले एक्स माइनस दुई परवर्ती दुईटी छ कमन नहीं गले एक्स माइनस दुई तुम्हारा आंसर एक्स माइनस दुई उभय अच्छी ताको कमन नहीं गल आ बढ़ला एक्स ये बढ़ला माइनस छ ये है तुम फैक्टराइजेशन फॉर नंबर टू बा सेकंड बिट थर्ड बिट रे कौन देला थर्ड बिट रे देला मिसिकी हो दस हो दस है एक दशा दस दुई पंचा दस यही दुटा पसबिलिटी अच्छी दस बार या भितर कौटा हो पार ये तलटा हो पार तेणु से अनुसार लिखिद माइनस सात जदिओ अच्छी मुझे माइनस दुई माइनस पाँच लिखुची युक्त दस ये टाइम्स एक्स दैट इज इक्वाल टू एक्स स्क्वायर माइनस दुई एक्स माइनस पाँच एक्स युक्त दस प्रथम दुईट पदर एक्स कमन गले एक्स माइनस दुई परवर्ती दुईट पदर पाँच कमन गले कौन भाविले पाँच कमन गले रहा एक्स ये प्लस थी माइनस कमन नहीं थी माइनस हो दस पाँच भरले दुई एवं ए बंधनी भितर जहाँ से बंधनी भितर से हीगला से हम एक्स माइनस टू आउ एक्स माइनस फाइव हला ता परवर्ती पद दे चौद चौद को भांगी पार एक इंटु चौद ना दुई इंटु सात यही दुई प्रकार भितर कौटा कौटा मिसले न हो सात दुई मिसले न हो तेणु ताको भांगी पार एक्स स्क्वायर प्लस माइनस नाइन टाइम्स एक्स प्लस चौद परवर्ती स्टेप लिखिपर माइनस नाइन कैन बी ब्रोकन इंटु माइनस सेवेन टाइम्स एक्स प्लस चौद वर्तमान दुई एक्स सात एक्स प्लस चौद एक्स कमन गले एक्स माइनस टू सात कमन गले एक्स माइनस टू होगा यहाँ के एक्स माइनस टू होल इंटू एक्स माइनस सात ओके फैक्टराइजेशन होगा एक्स माइनस टू उभर कमन गले एक्स आउ माइनस सात बढ़ला द्वितीय बंधनी लिखागला बर्तमान ये भी फैक्टराइजेशन होगा तुम फोर्थ बिट देख फिफ्थ बिट रे कौन दे एक कौन भांगी पार एक गुणन एक दुई कर एक नाई तीन गुणन सात एक यही दुटा भितर कौटा मिसले चार मिसले कि फेड़े चार देख पाने एथर गुणफल नेगेटिव देला गोटे कथा मुंडे रखी गुणफलटा नेगेटिव तेल गोटे संख्या पॉजिटिव गोटे संख्या नेगेटिव गुणफल जोबले नेगेटिव जो दुटा संख्या आकार भांगा तादर जड़े पॉजिटिव जड़े नेगेटिव गोटे प्लस गोटे माइनस गुणिले ही माइनस हुए जेहेतु गुणफल माइनस एक जो चार तीन मुझे भांगी कि सात तीन भांगी से दिन सतटा प्लस तीन टा माइनस किंवा तीन टा प्लस सात जड़े पॉजिटिव जड़े नेगेटिव हम पुणी डिसीजन ने भी कौटा पॉजिटिव कौटा नेगेटिव प्रथम देख मु कन्फर्म हो गली अंक दुटा तीन आत हम बोली सतरी एक तेज मोर गुणफल नेगेटिव से दुज जड़े पॉजिटिव जड़े नेगेटिव तापर देख मिशाण फल पॉजिटिव तेणु बड़टा पॉजिटिव छोटा नेगेटिव कौन पर बड़टा पजिट छोटा नेगेट नी ना से दिज मिसीगले जमी प्लस चार होटाक एमती लिख ल प्लस चार जगार सेवेन माइनस थ्री टाइम्स एक्स माइनस ट्वेंटी वन लिख ली ये केयरफुली देख फैक्टराइजेशन केमती कराला ना सात तीन गुणिले माइनस एक कितु मिसले प्लस चार एटा है एक्स स्क्वायर एक्स कमन गला थ्री एक्स कमन गला माइनस एक ओके बर्तमान कौन कर एक्स कमन गले एक्स प्लस सात माइनस तीन कमन गले एक्स प्लस सात ये है एक्स प्लस सात टू एक्स माइनस थ्री ये है आमर फैक्टराइजेशन बर्तमान शेषे अच्छी दुई गुणिले दुई मिसिले तीन यहाँ केवल दुई के दुई पसबल दुई आउ एक हम संख्या दुटा बोली कनफर्म तेज कौटा प्लस कौटा माइनस कारण तुम ये मिशाण फल जेहेतु तेणु बोथ नेगेटिव हम कौन बोथ नेगेटिव ना गुणन फलटा पॉजिटिव
ମଝିରେ ନେଗେଟିଭ ଶେଷରେ ପଜିଟିଭ ଥିଲେ ଦୁଇଟି ଯାକ ସଂଖ୍ୟା ନେଗେଟିଭ। ଭଲ କରି ଏଇଟା ମନେ ରଖିବ, ମଝିଟା ନେଗେଟିଭ ଶେଷଟା ପଜିଟିଭ ମାନେ ଦୁଇଟି ଯାକ ସଂଖ୍ୟା ନେଗେଟିଭ। ତାକୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ ଟାଇମ୍ସ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଷ୍ଟେପ୍ରେ ଲେଖିପାରିବା ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଟାଇମ୍ସ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ। ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ଏକ୍ସ ସବୁଥିରେ ଗୁଣିଦେଲେ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ। ଏବେ ଦୁଇ ଦୁଇଟିରୁ କମନ୍ ଗଲେ ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟିରୁ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟିରୁ ଖାଲି ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ କମନ୍ ନେବା, ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ କମନ୍ ନେଲେ ସିଏ ମଧ୍ୟ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟୁ ହେବ। ସୋ ଦ୍ୟାଟ୍ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଟୁ କମନ୍ ଗଲେ ଆଉ ବଢ଼ିଲା ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍। ଇଏ ହେଲା ଆମର ଆବଶ୍ୟକୀୟ ଫ୍ୟାକ୍ଟରାଇଜେସନ୍। ଇଏ ଥିଲା ତୁମର ନମ୍ବର ଟୁ। ନମ୍ବର ଟୁର କେତେ ଗୁଡ଼ିଏ ବିଟ୍ ଥିଲା, ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଆଣ୍ଡ ଟୁ ଆମେ ସକ୍ସେସଫୁଲି କଲେ। ଏବେ ପ୍ରୋସିଡ଼ କରିବା ନମ୍ବର ଥ୍ରୀ। ଆସ ଦେଖିବା ଏବେ ନମ୍ବର ତିନି। ନମ୍ବର ତିନିରେ କ'ଣ କହିଲା, ଏ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଏ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଥିରେ ଦେଖ ଗୁଣନଫଳ ନେଗେଟିଭ ଅର୍ଥ, ଗୁଣନଫଳ ନେଗେଟିଭ, ପାଞ୍ଚଟା ଗୋଟେ ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟା, ପାଞ୍ଚଟା ଗୋଟେ ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥିବାର ପିଲାମାନେ ଚଷମା କଡ଼ାଗଲା। ଦେଖ ପାଞ୍ଚଟା ଗୋଟେ ମୌଳିକ ସଂଖ୍ୟା ହୋଇଥିବାରୁ ତୁମର ଯେଉଁ ଭାଙ୍ଗିବ ତୁମେ ସେଇ ପାଞ୍ଚ ଆଉ ଏକ ଏଇ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ରୂପରେ ଭାଙ୍ଗିବ, ପାଞ୍ଚ ଆଉ ଏକ କେବଳ ହେବ। ତେବେ ପାଞ୍ଚ ଏକ ଭିତରୁ କେଉଁଟା ପଜିଟିଭ କେଉଁଟା ନେଗେଟିଭ, କାରଣ ଗୁଣଫଳ ଯେହେତୁ ନେଗେଟିଭ ଶେଷରେ ଥିବା ସଂଖ୍ୟାଟା ବା ଗୁଣଫଳଟା ଯଦି ନେଗେଟିଭ ଅଛି ସେତେବେଳେ ତୁମେ କ'ଣ କରିବ ନା ଏ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ଭିତରୁ ନିଶ୍ଚୟ ଜଣେ ନେଗେଟିଭ ଜଣେ ପଜିଟିଭ ହେବ। ତେବେ କିଏ ନେଗେଟିଭ କିଏ ପଜିଟିଭ, ତୁମର ମଝିରେ ମିଶାଣ ଫଳଟା ଅଛି ମାଇନସ୍ ଫୋର୍, ତାହେଲେ ବଡ଼ଟା ନେଗେଟିଭ ହେବ ଏଇଟା ପଜିଟିଭ ହେବ। ଏ ଦୁଇଟା ମିଶାଇ ଦିଅ ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଆସିବ, ମଝି ସଂଖ୍ୟା ଆସିବା ଦରକାର। ତାହେଲେ କ'ଣ କ'ଣ ରୂପରେ ଭାଙ୍ଗିବ ବୁଝି ହେଇଗଲା, ଏଇଟା ରୂପେ ଭାଙ୍ଗିବ। ତେବେ ଏବେ ଭାଙ୍ଗିବା ତାହେଲେ କ'ଣ କରିବ, ଏଠି ଲେଖିଦେଲ ଏ ସ୍କୋୟାର ପ୍ଲସ୍ ବନ୍ଧନୀ ଭିତରେ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଆଉ ଏକ, ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଆଉ ପ୍ଲସ୍ ଏକ ରୂପରେ ଭାଙ୍ଗିଦେଲ ଆଉ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଏମିତି ଲେଖିଦେଲ। ଲେଖିଦେଲା ପରେ ଏଠି ଏକ୍ସ ଅଛି, ଏକ୍ସ ନୁହେଁ ଏ ଅଛି, ଏର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଅଛି ଏ ଏକ୍ସରେ ଥିଲେ ଏକ୍ସ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଟା ହେଲା ଏ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍, ଏତିକି ହେଇଗଲା। ହେଇଗଲା ପରେ ତୁମର କାମ କ'ଣ, ତୁମେ ସବୁବେଳେ ଜାଣିଛ ଗୋଟେ ନିୟମ, ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟାରୁ ଏ କମନ୍ ଯିବ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାରେ କ'ଣ ନା ଏ ସହିତ ଯେଉଁ ସଂଖ୍ୟା ଥିବ ସେଇଟା ଯିବ। ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟାରୁ ଏ କମନ୍ ଯିବ, ଏ କମନ୍ ଗଲେ ଏ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ, ଏଠି ଏ ସହିତ କ'ଣ ସଂଖ୍ୟା ଅଛି ୱାନ୍ ଅଛି, ୱାନ୍ କମନ୍ ଗଲେ ଏ ମାଇନସ୍ ପାଞ୍ଚ ଏ। ସୋ ୟୋର ଆନ୍ସର୍ ଇଜ୍ ଏ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍, ଯାହା ଉଭୟରେ ଅଛି କମନ୍ ନେଇଗଲ। ଆର ବନ୍ଧନରେ ବଳିଥିବା ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକ ଲେଖିବ, ଏଠି ବଳିଥିବା ସଂଖ୍ୟା ଏ, ସେଠି ବଳିଥିବା ସଂଖ୍ୟା ମିଶାଣ ଏକ ଲେଖିଦେଲ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏ ତଳେ ଯେଉଁ ପଦ ଗୁଡ଼ିକ ଅଛି ଏଠି ବୟାଳିଶ, ବୟାଳିଶ କ'ଣ କ'ଣ ଭାଙ୍ଗିପାରିବ, ଏକ ଇଣ୍ଟୁ ବୟାଳିଶ ବୟାଳିଶ, ଦୁଇ ଇଣ୍ଟୁ ଏକୋଇଶରେ ବୟାଳିଶ, ତିନିରେ ସାତ ଗୁଣିଲେ ବୟାଳିଶ, ନାଇଁ ସାତ ତିନି ତିନିରେ ଚଉଦ ଗୁଣିଲେ ବୟାଳିଶ, ଚଉଦ ତିରି ବୟାଳିଶ, ଚାରି କରେ ନାହିଁ ପାଞ୍ଚ କରେ ନାହିଁ ଛଅରେ ଗୁଣିଲେ ସାତ ବୟାଳିଶ। ବାସ୍ ଏଇଗୁଡ଼ାକ ଦୁଇଟା ତ ପସିବିଲିଟିଜ୍ ଅଫ୍ ଫର୍ ଫର୍ଟି ଟୁ, ଫର୍ଟି ଟୁ ହେବା ପାଇଁ ଏହି ସବୁ ଗୁଣଫଳ ମଧ୍ୟରୁ କାହାକୁ ବାଛିବା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଏହା ଭିତରୁ କେଉଁ ଦୁଇ ଜଣ ମିଶିଲେ କିମ୍ବା ଫେଡ଼ିଲେ ଏଗାର, ଦେଖ ଏ ଦୁଇ ଜଣ ନୁହଁ ଏଇ ଦୁଇ ଜଣ, ଦେଖେ ଚଉଦରୁ ତିନି ଗଲେ ଏଗାର, ସାତ ଛଅ ତେର, ଚଉଦରୁ ତିନି ଗଲେ ଏଗାର, ଆମର ଗୋଟେ ପ୍ଲସ୍ ଗୋଟେ ମାଇନସ୍, ତେଣୁ କିଏ କିଏ ଆସିଲେ ଚଉଦ ଆଉ ତିନି, ତା ଭିତରେ ଏଇଟା ମାଇନସ୍ ଏଇଟା ପ୍ଲସ୍, ଏବେ ଏଇ ଦୁଇଟା ମିଶିଗଲେ ଦେଖ ମାଇନସ୍ ଏଗାର ହେଉଛି। ବାସ୍ ସେଇ ଦୁଇଟା ହିଁ ମୋର ଆନ୍ସର୍ ହେଲା। ତେଣୁ ଗୁଣଫଳ ଯେମିତି ଭାଙ୍ଗିଲ ଭାଙ୍ଗିଲ, କାହାକୁ ପ୍ଲସ୍ ଦେବି କାହାକୁ ମାଇନସ୍ ଦେବି ସେଇଟା ମୋର ଡିସିସନ୍ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ। ମାଇନସ୍ ଚଉଦ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଫର୍ଟି ଟୁ, ଏକ୍ସ ସ୍କୋୟାର ମାଇନସ୍ ଚଉଦ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ତିନି ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଫର୍ଟି ଟୁ ହେଇଗଲା। ତୁମର ନିୟମ କ'ଣ, ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାରୁ ସବୁବେଳେ ଏ କିମ୍ବା ଏକ୍ସ ଯାହା ଅଜ୍ଞାତ ଥିବ ସେଇଟା କମନ୍ ଯିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟାରେ କ'ଣ, ପ୍ରଥମ ଦୁଇଟାରେ ଏକ୍ସ ନେବ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟାରୁ ଏକ୍ସରୁ ଛାଡ଼ିଦେଲେ ଯିଏ ଅଛି ସେଇଟା ନେବ। ପ୍ରଥମଟାରେ ଏକ୍ସ ନେବ, ପରବର୍ତ୍ତୀ ଦୁଇଟାରେ କ'ଣ ଏକ୍ସ ସାଙ୍ଗରେ ଯେଉଁଟା ହିଁ ସେଇଟା ନେବ, ଏକ୍ସ ସାଙ୍ଗରେ ତିନି ଥିଲେ ତିନି ନେବ, ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ନିଶ୍ଚୟ ଚଉଦ ହେବ। ତାହେଲେ ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ଚଉଦ ଉଭୟରେ ସେମ୍ ଅଛି, କମନ୍ ନେଇଗଲ, ବଳକା ରହିଲା ଏକ୍ସ ଆଉ ସେଠି ରହିଲା ତିନି। ଦେଖ ଥାର୍ଡ଼ ବିଟ୍ରେ କେତେ ଅଛି ପିଲେ, ଥାର୍ଡ଼ ବିଟ୍ରେ ଅଛି ଏକୋଇଶ, କ'ଣ କ'ଣ ଭାଙ୍ଗିଲେ ସବୁ ଏକୋଇଶ ହେବ ଟିକେ ଚିନ୍ତା କଲ।
एकरे एकोश गुणिले एकोश तीन रे सात गुणिले एकोश यही दुईटा संभावना अच्छे एकोश हबार तीन आत भलक जान लात आन भले कि जान ला भितर गोटे नेगेटिव गोटे पॉजिटिव बड़टा नेगेटिव रखिले उत्तर माइनस आसव तेणु तुम्हें ये भांग एक्स स्क्वायर प्लस माइनस सात युक्त तीन ये दुटा मिसले माइनस फोर होना ना टाइम्स एक्स माइनस ट्वेंटी वन भांगीदल बर्तमान प्रथम पद एक्स स्क्वायर रहा सात एक्स रहा तीन एक्स रहा एक ओके बर्तमान प्रथम दुईटा पदर एक्स कमन नवा एक्स कमन ना एक्स माइनस सात एवं परवर्ती दुईट पदर तीन कमन ना एक्स माइनस सात है बर्तमान यहाँ हो गला आमर कौन एक्स माइनस सात होल इंटू एक्स प्लस तीन ये मोर फैक्टराइजेशन एक्स माइनस सात एक्स प्लस तीन ओके बर्तमान देख नबे नबे को कौन कौन भांगी पार नबे को बहु प्रकार भांगी पार एक इंटु नबे दुई इंटु पैंचाश तीन इंटु तीस मूल एक दुई तीन लिखुचे मुझे चार कपणिकार नबे ना पांच करे मूल एक दुई तीन चार पाँच लिखुची पांच करे कौन नबे हम पाँच अठर गुणिले नबे छे अठर पंचानबे छे पंदर गुणिले नबे पंदर शो नबे सात नबे ना आठ नबे ना नौ दस गुणिले नबे एति की पसबिलिटी है जिते बड़े दुईट क्रमिक संख्या हो पाखापाखी संख्या हो आसवना बास बर्तमान या भितर कौ दुटा संख्या मिसेले फेड़िले एक कौ दुटार डिफरेन्स एक ये दुटार पार्थक्य एक तेणु से ही दुटा संख्या ही मोर उत्तर हम किए उत्तर हम दस आ नौ कौटा नेगेटिव कौटा पॉजिटिव ना ये बड़ा नेगेटिव छोटा पॉजिटिव एमती हम उत्तर तेणु एक्स स्क्वायर प्लस माइनस टेन प्लस नाइन टाइम्स एक्स माइनस नाइंटी होगा ये बर्तमान तुम्हें कमन नवा पूर्व आगे गुणि दि ए एक्सटा दस रे और नौ गुणि दि एक्स स्क्वायर माइनस टेन एक्स प्लस नाइन एक्स माइनस नाइंटी प्रथम दुईट संख्यार एक्स कमन ने एक्स माइनस टेन परवर्त दुईट संख्यार नौ कमन ने एक्स माइनस टेन बर्तमान तुम्हें कौन पाइल एक्स माइनस टेन अच्छी कमन प्रथम दुटा पदर एक्स नब परवर्ती दुटा पदर कौन नब ना एक्स को लिभेदे जहाँ अच्छी से नब सब प्रायत तुम अंक से प्रथम दुटा पदर एक्स नब परवर्त दुटा पदर एक्स छाड़देले जी अच्छे सैटा नब है प्रथम दुटा पदर एक्स कमन हम परवर्त दुटा पदर एक्स रहक कमन नब एथ बढ़ला एक्स माइनस टेन बढ़ला एक्स ओ नढ़ला एक्स ओ न ये फैक्टरेसन कम्प्लीट हो गला परवर्त पदर अच्छी तेसठी तेसठी को केत प्रकार भांगी हम पिले कह तेसठी को बहु प्रकार भांगी हम तथापि कौन कौन भांगी हम एक गुणन तेसठी तेसठी दुई करे तेसठी ना तीन इंटू एक तेसठी चार करे ना पांच करे ना छः करे ना सात नुआ तेसठी ए नौ सतर फेड़ाण फल हो दुई सेमती भांगा एक्स स्क्वायर प्लस माइनस नाइन प्लस सेवेन देख ए दुटा संख्या मिसीगले माइनस टू हो ना ना ताहले कौन है एक्स स्क्वायर माइनस नाइन एक्स प्लस सेवेन एक्स माइनस सिक्सटी थ्री ए दुटार कमन जीव एक्स ए दुटार एक्स सांगे जोटा लगे सहीटा जीव एक्स रहग ए कमन जीव एक्स परवर्त दुईट कमन जीव एक्स रहग प्रथम दुटार कमन जीव एक्स परवर्त दुटार कमन जीव एक्स रहग ये कमन गले एक्स माइनस नाइन से सहग कमन गले भी एक्स माइनस नाइन सो योर आंसर इज एक्स माइनस नाइन मल्टीप्लाइड विथ एक्स और सात बढ़ला एठी दुई अच्छी दुई अच्छी माने तुम्हें देख दुई के दुई छड़ा आमर कि बाट ना यटा को माइनस दुई प्लस एक टाइम्स एक्स लिखीद एमती लिखीदल तेणु एक्स स्क्वायर माइनस टू एक्स प्लस वन एक्स माइनस टू प्रथम दुईट रू आम एक्स कमन ने एक्स माइनस टू परवर्त दुईट वन कमन ने एक्स माइनस टू सो इट इज एक्स माइनस टू कल इंटू एक्स प्लस वाला यही भाव में आम कौन करे ना नंबर थ्री सक्सेसफुली करदे केमी फैक्टराइजेशन होशा करें भल भाव कर आल्प प्रश्न अच्छी चार पाँच आम देखा देख चार नंबर सेमती किसी गोटे अंक अच्छी देख ये माइनस टू को गोटे यूनिट धरदे अंकटा हो
ए माइनस प्लस वन ए प्लस वन होल स्क्वायर प्लस 16 टाइम्स ए प्लस वन प्लस 60 अच्छी आंसर। तुम्हें कौन कर पुट ए प्लस वन इज इक्वाल टू एक्स धरा जाओ कि वाई धरा जाओ। ए प्लस वन को तुम्हें एक्स किंवा वाई बोली गोटे अज्ञात राशि बोली धरी नेल। धरी नवा परे ए जो प्रोब्लेमटा परिवर्तित रूप हो गला एक्स स्क्वायर प्लस 16 एक्स प्लस 60 आपको मिडिल टर्म फैक्टर करदे 10 प्लस 6 देख मिडिल टर्म फैक्टर बहुत कल तुम्हें एवं आ कि असुविधा लगुन तुमको है प्रथम दुटा पदर एक्स कमन गले प्रथम दुटा पदर एक्स जाए परवर्त दुटा पदर एक्स छाड़ी जहाँ अच्छी ता जाए एथे कि एक्स सागर किए अच्छी छीव गला परे तुम्हें पाइल एक्स प्लस 10 गोटे पद आउ बलका एक्स आउ छे कौन करवा आम रिटर्न बैक करवा एक्स बदल ए प्लस वन बसईद एक्स बदल ए प्लस वन फेरस्त बसईद कारण एक्स किसी क्वेश्चन दे ना आम ए आकार देता यहाँ हो गला ए प्लस 10 एक होगा तुम 11 यहाँ भी होगा ए प्लस 7 ठीक से भाया ये आम ए प्लस 3 को वाई कि एक्स धरवा धरा जाओ धरा ही मो प्रोब्लेमटा हो गला वाई स्क्वायर 14 वाई प्लस 45 देख 45 को विभिन्न प्रकार भाग 4 9 5 45 जदि भांग तेजब 9 5 14 वाई स्क्वायर प्लस माइनस 9 माइनस 5 एमती भांगी मुझे जदि गुणन फलटा पॉजिटिव थी गुणन फलटा पॉजिटिव अच्छी से तुम्हें कौन कर ना बोथ नेगेटिव कर दुटा को नेगेटिव करदेव हो गला पे देखा ना बेस तलू हो गला देखा जा तो बस देख वाई स्क्वायर माइनस 9 वाई माइनस 5 वाई प्लस 45 एवं वाई कमन ने वाई माइनस 9 5 कमन ने वाई माइनस 9 तुम्हार हो गला वाई माइनस 9 होल इन टू वाई माइनस 5 इन प्लेस अफ वाई वाई बदल में कौन बसइब ए प्लस 3 ए प्लस 3 माइनस 9 ए प्लस 3 माइनस 5 ए रहा 3 न गले 6 ए रहा 2 यहाँ है उत्तर थार्ड सेमती एटी कौन नब ना एक्स प्लस 2 इज इक्वल टू वाई धरा जाओ धराई गले कौन हो दि प्रॉब्लम बिकम्स वाई स्क्वायर प्लस ट्वाइस वाई माइनस 8 एमती दुटा संख्या आकार भांग जमीती कि तुम कौन हम गुणी देले हो माइनस 8 चारि दुने बास वाई स्क्वायर प्लस 4 वाई माइनस 2 वाई माइनस 8 प्रथम दुईटी पदर वाई कमन जीव परवर्ती दुईटी पदर वाई सांगे लगी संख्या जीव माइनस 2 लगी माइनस 2 जीव तेणु तुम आंसर है वाई प्लस 4 गोटे वाई माइनस 2 गोटे वाई बदल में बस एक्स माइनस 2 वाई बदल में बस एक्स माइनस 2 एक्स माइनस 2 बसिले एक्स प्लस 2 एंड एक्स माइनस 4 हो गला अंक एठी एक्स माइनस 2 वाई को धरा जीव एक्स वाई भी नहीं पार्बानी अलग कि नियो पी नि एम नि कि गोटे धरनीय एम धरनीय यहाँ को एम जो धरने ल ए प्रोब्लेमटा हो तुम एम स्क्वायर माइनस 5 एम प्लस 6 तापर या भांग एम स्क्वायर गुणिले 6 माइनस 2 एम माइनस 3 एम एमती कर भांगीद कहीं 2 3 6 ना नहीं भांगीद वर्तमान एम कमन नब प्रथम दुटारु एम ए माइनस 2 परवर्त दुटारु माइनस 3 कमन नेल एम माइनस 2 दैट इज इक्वल टू एम माइनस 2 एम माइनस 3 एम बदल यहाँ फेरस्त बस एम बदल एक्स माइनस 2 वाई माइनस 2 होल इंटु एक्स माइनस 2 वाई माइनस 3 यह गला आम 6 नंबर आ गोटे प्रोब्लेम रहा पे देखा जा देखा जी ये करदे आ गोटे प्रोब्लेम अच्छी तुम्हारा प्रोब्लेमटा कौन प्रोब्लेमटा हूँ कड़े गला यहाँ हूँ एक्स प्लस 7
ए प्लस सेवेन ए माइनस टेन यहाँ थी पांच नंबर ए प्लस सेवेन होल इंटु ए माइनस टेन प्लस सिक्सटीन एमती अच्छे प्रथम यहाँ संपूर्ण रूपए फैक्टराइजेशन है गोटे मिशाण अच्छी तेनाली टोटाल आगे गोटे गुणी दि गुणी देते ए होल इंटु ए माइनस टेन प्लस सेवेन होल इंटु ए माइनस टेन प्लस सिक्सटीन गुणीदेल गुणीदे कौन है एटा हो गला ए स्क्वायर माइनस टेन ए प्लस सेवेन ए माइनस सेवेन्टी प्लस सिक्सटीन व्हिच बिकम्स एक्स स्क्वायर ए दुटार जोगफल हो माइनस थ्री ए तुम सतुरी षोल गले चौवन बस ए स्क्वायर प्लस कौन कौन एम भांग चौवन चौवन को भांग पिले चौवन कौन हम नौ सौ चौवन नौ आटा को माइनस एमती नहीं जाओ नौ छ माइनस नौ प्लस छ बहुत गुड़े कलापर आपे आपे तुम्हें कर नाइन ए प्लस सिक्स ए माइनस चौवन प्रथम दुईट पदर ए कमन गले ए माइनस नाइन परवर्त दुईट पदर छ कमन गले ए माइनस नाइन सो इट इज ए माइनस नाइन होल इंटु ए प्लस सिक्स यहाँ है तुम आंसर प्रथम यटा को गुणीदल तापर षोल मिसेदी समुदाय जोटा आसला यही पदटा आसला पुणी थे मिडिल टर्म फैक्टराइजेशन कल भल भाव बुझल है ध्यान सहित देख लल भाव बुझ चेष्टा कर एक्सरसाइज मन दे कर।